हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं हूं सुरजीत प्रसाद। मेरे एक न्यू ब्लॉग में आप लोगों का स्वागत है। अभी मैं और मयंक आया हूं इसके लिए क्रैकर्स खरीदने के लिए। ये बहुत ही एक गुप्त जगह है। वैसे क्रैकर्स तो हम लोग के यहाँ पे बहुत बैंड है, लेकिन फिर भी मयंक का रिक्वेस्ट पर हम लोग आए हैं यहाँ पे। मैं और मयंक दीपावली में क्रैकर्स फोड़ने के लिए मयंक के लिए आए हैं। चलिए, बहुत सारा वैसे तो ले लिए हैं, क्रैकर्स इस बैग में है और आगे थोड़ा बढ़ रहे हैं हम लोग। ये एक गांव है जहाँ पे हम लोग आए हैं। चारों तरफ हरियाली है। बहुत तरह के, बहुत किस्म के यहाँ पे पटाखे क्रैकर्स यहाँ पे बेच रहे हैं सभी। और यहाँ से मयंक के लिए भी ले लिए हैं। गांव देहात में इस तरह का राजहंस भी देखने को मिलता है। देखिए, बहुत ही अच्छा लग रहा है दोनों को देखकर, और मुझे भी बहुत अच्छा लग रहा है। सुबह को हम लोग 10:30 बजे घर से निकले थे और आए हैं जिस जगह पे। ये एक ग्राम का इलाका है और मयंक के लिए बहुत सारा, ढेर सारा जो क्रैकर्स जो है, पटाखे जो है खरीद लिए हैं। पटाखे नहीं, फानूस भी। अच्छा, फानूस भी लिए हैं। मयंक को बहुत पसंद है। और यहाँ से और दो एक दुकान देखेंगे, जो पसंद आएगा लेंगे। उसके बाद यहाँ से घर के लिए चले जाएंगे। मैं जिस गांव में आया हूँ, इस गांव का नाम मैं नहीं ले रहा हूँ, क्योंकि हज़ारों लोग यहाँ पे आते हैं और यहाँ से पटाखे खरीद के लेके जाते हैं। और इसी से यहाँ का जो गांव के लोग हैं, इनका रोज़गार चलता है। देखिए, ढेर सारा रॉकेट बम यहाँ पे सजा के रखा गया है। Not everyone in life has got a halo. I'm standing in the red inside a payphone. Just wanna break, no. I'm not gonna give in. Take a last shot, Michael J. Win. No, I'm not a robot. I'm in my own. हम लोगों का पटाखा खरीदना हो चुका है। हम लोग का जो क्रैकर्स खरीदना था मयंक के लिए दीपावली के अवसर पर, तो हम लोग का कंप्लीट हो चुका है। और ये जो इलाका है बहुत ही खूबसूरत, आप लोग देख ही पा रहे हैं। ये विलेज का पूरा इलाका है, एकदम शांत परिवेश है और पूरा एकदम सीनरी से पूरा भरा हुआ, हरा भरा है। तो अभी चलते हैं यहाँ से घर। आयोजन बाकी है क्योंकि आज है 14 साग, आप लोगों के लिए इंतज़ार कर रहा है। तो चलिए, मयंक भी बेसब्री से इंतज़ार कर रहा है ना मयंक। तो फाइनली घर आ चुके हैं। और ये पीछे जितना देख रहे हैं, ये मयंक का सब पटाखा या क्रैकर्स जो भी बोलिए, मयंक के लिए लेके आ गए हैं। और उसी को लेके मयंक बैठा हुआ है। धनतेरस के बाद आज है प्रदीप जलाया जाएगा, 14 प्रदीप, वो भी हम लोग बोलते हैं यम प्रदीप। तो उसी का तैयारी चल रहा है। वाइफ, मम्मी और मयंक यहाँ पे तीनों मिल के तैयारी कर रही है। चलिए आप लोग को दिखाते हैं। और ये देखिए, सब प्रदीप को अब ठीक ठाक से सब तैयार किया जा रहा है। यहाँ मयंक बैठा हुआ है, मम्मी बैठी हुई है और ये वाइफ। घर में थोड़ा अंधेरा है, लाइट थोड़ा सा कम है। अब दिए में तेल डाला जा रहा है। इस थाली में टोटल 10 प्रदीप है। और यहाँ पे मयंक ने तैयार किया है 4 प्रदीप अलग से। आस पड़ोस में थोड़ा लाइटिंग लग चुका है, लेकिन हम लोग के घर में अभी तक लगा नहीं है। लेकिन मैं कोशिश करके शाम को, यही आपका आधा घंटा पहले, एक लाइटिंग खाली लगा दिया हूँ। और कल बाकी जितने भी लाइटिंग्स है मैं अपने घर में लगाऊंगा। आपको दिखाते हैं।
ये देखिए गेट पे मेरा, ये जो सामने देख रहे हैं ये मेरा गेट में है। अब पड़ोसी का बहुत ही अच्छा सजाया है उन लोगों ने। मैक्सिमम सब नेबर्स में लाइटिंग लगा लिए हैं और ये मेरा गेट के ऊपर लगा है। हम लोग के घर में प्रदीप जो 14 रेडी किया जा रहा था, मम्मी मयांक और वाइफ तैयार कर रहे थे। तो यहाँ पे तैयार होके यहाँ पे प्रदीप को लगा दिया गया है। देख रहे कितना खूबसूरत लग रहा है और चारों तरफ लगाया गया है ये 14 प्रदीप को। और इस प्रदीप को हम लोग यम प्रदीप भी बोलते हैं और मैक्सिमम हम लोग इसी तरह से हर साल प्रदीप को लगाते हैं। प्रदीप जो है हम लोगों ने मुख्य द्वार पे लगाए हैं, एक मेन गेट पे, एक पीछे का गेट, और सभी घर के सामने भी लगाए हैं, प्लस कुछ विंडोज़ पे भी लगाए हैं। देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है देखने पे। कुछ प्रदीप को हम लोगों ने बाथरूम के साइड में भी लगाए हैं। एक कुआं है जो यूज़ तो नहीं होता है लेकिन उसके ऊपर भी हम लोगों ने एक लगाए हैं। आप लोग देख सकते हैं बहुत ही अच्छा टिमटिमा रहा है। सो इट्स टाइम टू एंड आवर ब्लॉग फॉर टुडे नाउ। कल दीपावली है, कल मिलते हैं फिर। और आज का ब्लॉग आप लोगों को कैसा लगा थोड़ा मुझे कमेंट्स में बताइएगा। ओके, टिल देन बाय, गुड नाइट, टेक केयर, लव यू ऑल। कल मिलते हैं दीपावली में। शुभ रात्रि।